गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन, टुडे वी आर गोइंग टू डू मॉडल रीडिंग ऑफ द चैप्टर हेलन कैलर. सो लेट स्टार्ट. हेलन कैलर. इट वॉज द समर ऑफ 1880. अ हेल्दी बेबी गर्ल वॉज बॉर्न इन अ स्मॉल टाउन इन एलाबामा. हर पेरेंट्स लव्ड हर डियरली एंड नेम्ड हर हेलन कैलर. But one day the baby became ill, and day after day her fever stayed high. Everyone in the family tried to help her to get better, but all they could say was, "There is nothing more we can do. The baby may not live." Helen lived, but she was not the same after her illness. "Something is very wrong," her mother said. At last they found out what was wrong. The child could not see or hear. The baby grew into a little girl. Her parents felt sorry for her. Helen often cried and held on to her mother. "Give the poor child what she wants," her father would say. Though Helen could not hear or see, she was a bright little girl. Some people thought Helen could not learn anything. Her mother did not agree. "Helen is very smart," she said, and added, "The problem is, how can we reach her? She's locked up inside herself." Helen began to grow wild. She would not let anyone comb her hair. So this is how we have to reach page number one, children. And you have to read with proper pronunciation, with proper intonation, with proper pause in between, so that your reading becomes more effective. And you can also read, note down your reading time also, that how much time are you taking to read one single page. And then you can track how much time you're taking to read one paragraph like that. Okay, so you should track. Her clothes were always dirty. She was often angry. Sometimes she even lay on the floor and kicked her feet. Her parents thought that they should find a teacher for her. Miss Sullivan, a young teacher, agreed to help Helen to learn to see the world. Miss Sullivan gave Helen a doll. D-O-L-L spells doll. She spelled the word with her fingers into Helen's hand. She made the letters with special hand signs. Helen copied her teacher and spelled D-O-L-L too, but she did not understand what she was doing. Helen liked Miss Sullivan. She was strict but kind. She spelled a lot of words for Helen on her hand day and night to make Helen understand. One day, her teacher made Helen. So here were we, huh? One day, her teacher made Helen put her hand into running water. Then she spelled water. Suddenly, Helen understood that water, water, meant something wet running over her hand. She understood that words were the most important things in the world. Words would tell her everything she wanted to know. So children, this is the model reading of this chapter. New words are dearly, illness, agreed, and important. Try to pronounce these new words, and I'll be telling you the meaning of these words in next video. Children, in the last class we have done the model reading of the chapter Helen Keller, and in this video I'm going to explain you this chapter. So let's start. Helen Keller. It was the summer of 1880. ये एक बार की गर्मियों की बात है. समर था 1880 का, ठीक है? तो ये ईयर दिया है आपको 1880. अ हेल्दी बेबी गर्ल वॉज बॉर्न इन अ स्मॉल टाउन इन एलाबामा. एक हेल्दी बेबी गर्ल होती है, छोटी सी गुड़िया, ठीक है, वो पैदा होती है एक स्मॉल टाउन में, एक छोटे से टाउन में, कहाँ पर? एलाबामा में.
ठीक है. हर पेरेंट्स लव्ड हर डियरली एंड नेम्ड हर हेलन केलर. जो उसके पेरेंट्स होते हैं ना, उसके माता पिता होते हैं, उसको खूब प्यार करते होते हैं, बहुत उसको प्यार करते होते हैं, ठीक है, उस गुड़िया को. एंड उसका नाम रखते हैं हेलन केलर. बट वन डे द बेबी बिकेम इल एंड डे आफ्टर डे हर फीवर स्टेड हाई. पर एक दिन क्या होता है, वो जो बेबी गर्ल होती है ना, वो जो गुड़िया होती है, वो जो बेबी होती है, वो बीमार पड़ जाती है. और दिन ब दिन क्या होता है, उसका जो बुखार होता है वो बढ़ता चला जाता है, और वो बड़ा ही रहता है उसका फीवर ना, हाई रहता है उसका टेम्परेचर. एवरीवन इन द फैमिली ट्राइड टू हेल्प हर टू गेट बेटर, बट ऑल दे कुड से वाज देयर इज़ नथिंग मोर वी कैन डू, द बेबी मे नॉट लिव. अब जो भी उस बेबी की फैमिली में होते हैं ना लोग, जो परिवार में होते हैं उसके, वो कोशिश करते हैं उसकी हेल्प करने की कि वो बेबी ठीक हो जाए, बट वो और कुछ नहीं कर पाते हैं. और सब यही कहते हैं कि भाई इससे ज़्यादा तो हम कुछ नहीं कर सकते, और हमें लग रहा है कि बेबी जो है वो ज़िंदा नहीं रह पाएगी, ठीक है, ऐसा वो कहते हैं. हेलन लिव्ड बट शी वॉज नॉट द सेम आफ्टर हर इलनेस. समथिंग इज़ वेरी रॉन्ग, हर मदर सेड. हेलन जो है वो सर्वाइव कर जाती है, वो बच जाती है, वो मरती नहीं है, वो बच जाती है, ठीक है. बट वो अपनी बीमारी के बाद वैसी नहीं होती, पहले जैसी नहीं रहती, जैसे पहले हेल्दी होती थी ना, वैसी नहीं रह पाती. तो उसकी मम्मी कहती है कि कुछ बहुत ना गड़बड़ है, कुछ बहुत रॉन्ग है, कुछ गलत है, मुझे ऐसा लग रहा है, उसकी मदर कहती है, ठीक है, उस बेबी गर्ल की, हेलन की. एट लास्ट दे फाउंड आउट व्हाट वाज रॉन्ग, द चाइल्ड कुड नॉट सी और हियर. और फाइनली ना, एट लास्ट मतलब फाइनली ना उनको पता चल जाता है कि क्या गलत है, ठीक है. उन्हें पता चलता है कि जो बच्ची है वो ना देख सकती है और ना सुन सकती है, ठीक है. द चाइल्ड कुड नॉट सी और हियर, ना वो देख पाएगी और ना ही वो सुन पाएगी, ऐसा उन्हें पता चलता है. द बेबी ग्रू इनटू अ लिटिल गर्ल. हर पेरेंट्स फेल्ट सॉरी फॉर हर. अब ये जो बेबी होती है ना, छोटी सी बेबी, ये अब एक लड़की बन जाती है, एक छोटी सी लड़की बन जाती है, बड़ी हो जाती है थोड़ी सी, ठीक है. और उसके पेरेंट्स उसके लिए सॉरी फील करते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा ना, मतलब उसके लिए उस पर तरस खाते, दया करते हैं कि बेचारी बच्ची, ठीक है, इस तरह से कि कैसे वो सर्वाइव करेगी आगे, ना वो देख सकती है, ना वो सुन सकती है, ठीक है. तो हेलन जो है वो, अच्छा आगे पढ़ती हूँ मैं. हेलन ऑफन क्राइड एंड हेल्ड ऑन टू हर मदर. हेलन जो है ना वो ऑफन रोती रहती है. ऑफन मतलब जो चीज़ बार बार होती है ना उसको बोलते हैं ऑफन, ठीक है. समथिंग विच हैपन्स फ्रीक्वेंटली इज कॉल्ड ऑफन. तो हेलन जो है वो अक्सर होता है, ठीक है, हिंदी में मीनिंग अक्सर होती है और अपनी मदर को क्लिंग करती है, अपनी मदर को चिपक जाती है, ठीक है, पकड़ लेती है अपनी मदर को, रोके ऐसा करती है वो. गिव द पोअर चाइल्ड फॉर शी वॉन्ट्स, हर फादर वुड से. और उसके जो फादर होते हैं ना, उसके जो पापा होते हैं, वो कहते हैं कि जो भी इसको चाहिए वो इसको दो, ठीक है, ये रो रही है, इतना परेशान हो रही है, तो इसको दो जो चाहिए, ठीक है, उसकी मम्मी को बोलती है, क्योंकि वो अक्सर रोती रहती है और अपनी मदर को वो चिपकती है ना, मदर को होल्ड कर लेती है. तो उसके फादर भी कहते हैं कि जो ये चाहती है इसको दो, ठीक है, इसको रोने मत दो. दो हेलन कुड नॉट हियर ओ सी, शी वॉज अ ब्राइट लिटिल गर्ल. हालांकि जो हेलन है, ठीक है, वो ना देख सकती है ना सुन सकती है, बट वो फिर भी ब्राइट लिटिल गर्ल है. वो जो बच्ची है ना वो बहुत ब्राइट है, ब्राइट मैंने इंटेलिजेंट है वो, ठीक है, होशियार है, टैलेंटेड है. सम पीपल थॉट हेलन कुड नॉट लर्न एनीथिंग. और कुछ लोगों को ये लगता है कि भाई हेलन तो कुछ सीख ही नहीं पाएगी, क्योंकि वो तो ब्लाइंड है और वो डेफ है, वो कुछ नहीं सीख पाएगी, ठीक है. बट हर मदर डिड नॉट अग्री. बट उसकी मदर ऐसा नहीं सोचती है, इस बात से सहमत नहीं होती है. अग्री करने का मतलब होता है सहमति देना, किसी चीज़ को सहमत होना, ठीक है, सेम ओपिनियन रखना किसी चीज़ का, उसको बोलते हैं अग्री करना, ठीक है. तो उसकी मदर इस बात से अग्री नहीं करती है कि हेलन कुछ नहीं सीख पाएगी, उनको भरोसा होता है हेलन के ऊपर, ठीक है. वो क्या कहती है, हेलन इज़ वेरी स्मार्ट, शी सेड एंड एडेड, द प्रॉब्लम इज़ हाउ कैन वी रीच हर, ठीक है. उसकी मदर कहती है कि वो ऐसा नहीं मानती कि हेलन कुछ नहीं सीख पाएगी. वो कहती है हेलन बहुत स्मार्ट है, बहुत इंटेलिजेंट है, ठीक है. और उसकी मदर कहती है कि प्रॉब्लम ये है कि हम हेलन तक पहुँचे कैसे, मतलब हेलन तक पहुँचा कैसे जा सके, मतलब कि भाई हेलन तो ना देख सकती है ना सुन सकती है, तो हम उसको कोई चीज़ सिखाएं भी तो कैसे सिखाएं, क्योंकि क्या, शी इज़ लॉक्ड अप इनसाइड हरसेल्फ. उसकी मदर को लगता है कि हेलन जो है उसने अपने आप को अपने अंदर ही बंद किया हुआ है, वो अपनी कोई फीलिंग एक्सप्रेस नहीं कर पा रही. तो हेलन की मदर को लगता है कि जो हेलन है उसने अपने आप को अपने अंदर ही बंद किया हुआ है, अपने अंदर लॉक कर लिया है, वो अपनी कोई फीलिंग एक्सप्रेस नहीं कर पाती है,
कैसे करेगी, क्योंकि उसने कोई लैंग्वेज अभी तक सुनी नहीं है, तो वो क्या बोलेगी, वो एक्सप्रेस नहीं कर पा रही है अपने को, सिर्फ रोती रहती है और अपनी मदर को होल्ड करे रखती है, चिड़चिड़ी रहती है, ठीक है। और उसके अलावा वो जो है बच्ची वो रीचेबल ही नहीं है, क्योंकि वो देख भी नहीं सकती है, तो उसे हम साइन लैंग्वेज के थ्रू भी कैसे समझाएंगे, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा दिक्कत है। हेलन बिगेन टू ग्रो वाइल्ड, शी वुड नॉट लेट एनीवन कॉम हर हेयर। अब जैसे जैसे हेलन बड़ी होती जा रही है ना, वो वाइल्ड हो गई है, ठीक है, जंगली सी हो गई है, वो किसी को अपने बाल कॉम तक नहीं करने देती है। हर क्लोथ्स वर ऑलवेज डर्टी, शी वॉज ऑफन एंग्री। अब जो उसके कपड़े होते हैं ना, वो एक तो अपने बालों में किसी को कंघी नहीं करने देती है, ठीक है, वाइल्ड हो जाती है, एंग्री हो जाती है छोटी-छोटी बातों पे, और उसके जो चिड़चिड़ी हो जाती है, क्योंकि वो कुछ एक्सप्रेस नहीं कर पा रही, चाह के भी खुद के बारे में कुछ बता नहीं पा रही वो कैसा फील कर रही है, ठीक है। उसके हमेशा कपड़े गंदे रहते होते हैं, क्योंकि किसी को चेंज नहीं करने देती होती है, ठीक है। शी वॉज ऑफन एंग्री, वो ज़्यादातर एंग्री रहती है, एंग्री मूड में रहती है, गुस्से में रहती है, ठीक है, फ्रस्ट्रेटेड रहती है। समटाइम्स शी इवन ले ऑन द फ्लोर एंड किक्ड हर फीट। अब वो थोड़ी क्रैंकी चाइल्ड है, क्रैंकी मतलब थोड़ी चिड़चिड़ी बच्ची है, ठीक है। वो फ्लोर कई बारी फ्लोर पे लेट जाती है और अपनी फीट को किक करने लग जाती है, तो वो कई बारी क्रैंकी हो जाती है ना, चिड़चिड़ी हो जाती है, फ्लोर पे लेट जाएगी जैसे, और किक करने लगेगी अपनी फीट को, ऐसे बच्चे मारते नहीं अपनी ऐसे फीट को उस पर ग्राउंड पे, ज़मीन पे मारते हैं और सड़क पे लेट जाते हैं बच्चे, आपने देखा होगा, जो नॉटी बच्चे होते हैं और ज़िद्दी बच्चे होते हैं स्पेशली, वो ऐसा करते हैं, जो स्टबन होते हैं बच्चे, है ना, आपने देखा होगा अपने घर में भी सबने। हर पेरेंट्स थॉट दैट दे शुड फाइंड अ टीचर फॉर हर। उसके पेरेंट्स को लगा कि भाई हम तो इसकी प्रॉब्लम नहीं सॉल्व कर पा रहे, क्या एक्सप्रेस करना चाह रही है हम नहीं बता पा रहे, तो हमें इसके लिए ना एक टीचर ढूंढना चाहिए, क्योंकि उसकी पढ़ाई लिखाई कुछ तो हमें करानी है ना, वी शुड मेक हर लर्न समथिंग, ठीक है। सो दे डिसाइडेड टू फाइंड अ टीचर फॉर हर, उसके लिए एक टीचर ढूंढते हैं, ठीक है। उसको एक टीचर मिल जाती है, मिस सुलेवैन, ठीक है। मिस सुलेवैन जो होती है वो एक यंग टीचर होती है, ठीक है, वो उसको हेल्प करने के लिए तैयार हो जाती है हेलन को, कि मैं हेलन तुम्हें हेल्प करूँगी ये दुनिया देखने में, हालांकि हेलन ब्लाइंड है, बट वो कह रही है कि मैं तुम्हें सिखाऊंगी, बताऊंगी ये दुनिया में क्या क्या है, ठीक है। मिस सुलेवैन गेव हेलन अ डॉल, तो मिस सुलेवैन हेलन को क्या देती है, एक डॉल देती है, गुड़िया देती है, ठीक है। और उसकी स्पेलिंग जो होती है वो क्या होती है डॉल की, DOLL, ठीक है, वो उसको बोलती है DOLL स्पेल्स डॉल, जो डॉल की स्पेलिंग होती है हेलन वो होती है DOLL, ठीक है। शी स्पेल द वर्ड विद हर फिंगर्स इन टू हेलन्स हैंड्स, और ये जो वर्ड्स है ना ये हेलन के हाथ पे वो लिख के दिखाती है DOLL। शी मेड द लेटर्स विद स्पेशल हैंड साइंस, और वो जो लेटर्स है वो कैसे बनाती है, हैंड साइंस होते हैं, ठीक है, वो बेसिकली स्पेशल चिल्ड्रन के लिए ही यूज़ किए जाते हैं, जो उन बच्चों में डिसेबिलिटी होती है, ठीक है। वो वैसे लेटर्स जो हैं स्पेशल हैंड साइंस बना के हेलन को बताती है कि DOLL, ठीक है, कि ये स्पेलिंग होती है। हेलन कॉपीड हर टीचर एंड स्पेल डॉल, हेलन जो होती है अपने टीचर की कॉपी करती है और वो भी डॉल को स्पेल कर पाती है DOLL, ठीक है। एंड हेलन कॉपीड हर टीचर एंड स्पेल डॉल टू, बट शी डिड नॉट अंडरस्टैंड वॉट शी वॉज डूइंग, बट उसे ये समझ में नहीं आता वो कर क्या रही है, वो सिर्फ टीचर की कॉपी कर रही होती है, क्योंकि उसने तो कभी देखा ही नहीं है कुछ डॉल क्या होता है, उसे नहीं पता क्या होता है डॉल, और उसे नहीं पता कि डॉल की स्पेलिंग ये होती है, तो जो टीचर कर रही है वही वो कॉपी कर रही है। हेलन लाइक मिस सुलेवैन, शी वॉज स्ट्रिक्ट बट काइंड, हेलन को मिस सुलेवैन बहुत पसंद होती है, ठीक है, पसंद आती हैं उसको मिस सुलेवैन, अच्छी लगती हैं, ठीक है। वो स्ट्रिक्ट होती हैं, थोड़ी सी सख्त होती है, ठीक है, पढ़ाई को लेके, बट वो काइंड होती है, बहुत दयालु होती है। शी स्पेल्ट अ लॉट ऑफ वर्ड्स फॉर हेलन ऑन हर हैंड डे एंड नाइट टू मेक हेलन अंडरस्टैंड, वो बहुत सारे वर्ड्स जो होते हैं हेलन को स्पेलिंग बताती है उनकी, उसके हाथ पर ही ऐसे डे एंड नाइट, रात दिन ऐसे करके, ठीक है, बहुत मेहनत करती है हेलन पर, ताकि हेलन को समझ में आ जाए चीज़ें, ठीक है। बहुत डेडिकेटेड टीचर है वो, ठीक है, हेलन के लिए, और हेलन को वो पसंद भी है इसलिए। वन डे हर टीचर मेड हेलन पुट हर हैंड इनटू रनिंग वाटर, एक दिन उसकी टीचर क्या करती है हेलन की, उसके हाथ को ना रनिंग वाटर, जैसे तेज़ चलता हुआ पानी होता है ना, बहता हुआ पानी में नलके का, ठीक है, टैप का कोई, तो उसमें ना उसका हाथ रख देती है हेलन का, ठीक है, उसको एक्सपीरियंस कराने के लिए, वाटर फील कराने के लिए कि वाटर कैसा होता है, ठीक है, उसको फील कराती है वाटर, तो पहले उसे फील कराती है, क्योंकि जो लोग विजुअली इम्पेयर्ड होते हैं ना, जो लोग ब्लाइंड होते हैं, उनकी टेक्टाइल सेंस बहुत अच्छी होती है, वो फील करके ही चीज़ों को पता करते हैं कि क्या चीज़ है, ठीक है। तो पहले तो उसको फील कराती है वाटर को, रनिंग वाटर को उसके हाथ पे, फिर वो स्पेल्ट करती है वाटर को, WATER, ठीक है। सडनली हेलन अंडरस्टूड
दैट वाटर मीन समथिंग वेट रनिंग ओवर हर हैंड. अब ना हेलन रिलेट कर लेती क्योंकि उसको वाटर पहले वो फील कराती है और फिर उसके बाद उनको वर्ड्स लिखती, तो उसको पता चल जाता है कि WATER जो है वो कुछ वेट सी चीज़ है, गीली सी चीज़ है, कुछ रनिंग सी चीज़ है जो उसके हाथ पे रन कर रही है. ठीक है, उसे ये समझ आ गया. शी अंडरस्टूड दैट वर्ड्स वर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग्स इन द वर्ल्ड. अब हेलन की ये समझ में आ जाता है कि जो शब्द हैं, वर्ड्स हैं, वो दुनिया की सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं. ठीक है, वर्ड्स से ही सब कुछ बन जाता है. ठीक है, वर्ड्स वुड टेल हर एवरीथिंग शी वॉन्टेड टू नो, और वर्ड्स ही उसको बताएंगे जो भी उसको जानना है इस पूरे दुनिया के बारे में. ठीक है, तो उसको एक नई चीज़ मिल गई कि हालांकि वो ब्लाइंड है और डेफ है, स्टिल वो बहुत सारी चीज़ें जान सकती है. उसको एक रे ऑफ होप मिल गई. ठीक है, समझ में आ गया. अब इसके न्यू वर्ड्स देख लेते हैं. डियरली मतलब अफेक्शनेटली, बहुत ज़्यादा प्यार से. ठीक है, बोलते ना उसके पेरेंट्स उसको डियरली लव करते हैं, बहुत सारा लव करते हैं, बहुत प्रिय तरीके से उसको लव करते हैं, बहुत प्यारा मानते हैं उसको, बहुत अच्छे. डियरली मतलब अफेक्शनेटली होता है. ठीक है, बहुत स्नेहपूर्वक. देन उसके बाद होता है इलनेस. इलनेस का मतलब होता है बीमारी. ठीक है, डिजीज़. देन अग्रीड का मतलब होता है टू हैव द सेम ओपिनियन एज अदर पर्सन. ठीक है, जिस जब हमारा ओपिनियन किसी से सिमिलर होता है तो उसको बोलते हैं अग्रीड करना. इम्पॉर्टेंट. इम्पॉर्टेंट का मतलब होता है सिग्निफिकेंट. इम्पॉर्टेंट का मतलब होता है ज़रूरी. ठीक है, समथिंग विच होल्ड सम सिग्निफिकेंस इज कॉल्ड इम्पॉर्टेंट, ज़रूरी. बेटा नाउ इट्स टाइम टू डू क्वेश्चन आंसर्स ऑफ दिस चैप्टर हेलन केलर. सो लेट स्टार्ट. समथिंग इज रॉन्ग, सेड हेलन्स मदर. वट वॉज रॉन्ग विद हेलन? हेलन की मदर बोलती है कि कुछ दिक्कत है हेलन के साथ, कुछ गड़बड़ है. ठीक है, कुछ गलत है. तो क्या गलत होता है हेलन के साथ? इसका मॉडल आंसर क्या होगा? हेलन बिकेम ब्लाइंड एंड डेव ड्यू टू हर इलनेस एंड फीवर. दैट इज़ वाई हर मदर सेड समथिंग इज़ रॉन्ग. देखो, जो हेलन होती है वो ब्लाइंड हो जाती है. ठीक है, अंधी हो जाती है, देख नहीं पाती है, और डेफ हो जाती है, बहरी हो जाती है अपनी इलनेस और फीवर के कारण. इसी वजह से उसकी मदर बोलती है समथिंग इज़ रॉन्ग, क्योंकि उसकी मदर को फील हो जाता है कि ना बेबी देख पा रही है, ना बेबी सुन पा रही है. तो इसलिए उसकी मदर कहती है कि समथिंग इज़ वेरी रॉन्ग, कुछ जो है वो बहुत गलत है. ठीक है, तो इसलिए उसको एहसास हो जाता है उसकी मदर को कुछ रॉन्ग होने का. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन इज, ऑल्दो हेलन कुड नॉट हियर एंड सी What kind of a girl was she? जबकि हेलन देख नहीं सकती थी और सुन नहीं सकती थी, बट फिर भी वो किस तरीके की लड़की थी? ठीक है, इसका मॉडल आंसर है हेलन कुड नॉट हियर एंड सी बट शी वॉज अ ब्राइट एंड स्मार्ट चाइल्ड. जबकि हेलन ना सुन सकती है, ना देख सकती है, बट फिर भी वो कैसी लड़की थी? वो ब्राइट थी, इंटेलिजेंट थी और स्मार्ट चाइल्ड थी. ठीक है, तो वो इंटेलिजेंट लड़की होती थी जबकि वो देख सुन नहीं सकती है. देन हु अग्रीड टू हेल्प हेलन? किसने अग्री किया, किसने सहमति दी हेलन की हेल्प करने की? मिस सुलेवन अग्रीड टू हेल्प हेलन. मिस सुलेवन ने हेलन को हेल्प करने का अग्री. इससे पहले वाले क्वेश्चन में हमने पढ़ा था कि हु अग्रीड टू हेल्प हेलन? मिस सुलेवन. बट अब क्वेश्चन नेक्स्ट है, हाउ डिड मिस सुलेवन हेल्प हेलन? अब उन्होंने उसकी मदद कैसे करी ये बताना आपको. ठीक है, पहले बताया किसने करी मदद और फिर कैसे करी. मिस सुलेवन गेव हेलन अ डॉल. देखो, मिस सुलेवन ने हेलन को एक डॉल दी. शी स्पेल्ड डॉल एंड रोट द वर्ड ऑन हेलन्स हैंड बाय हर फिंगर्स. ठीक है, ये गलती से थोड़ा सा टाइपिंग एरर आ गया, रिंगर्स नहीं है, फिंगर्स है, इसको करेक्ट कर लीजिएगा आप सब. तो मिस सुलेवन ने हेलन को एक डॉल दी और उन्होंने जो डॉल के जो अल्फाबेट्स होते हैं, लेटर्स होते हैं डॉल में, वो उसका जो स्पेलिंग थी डॉल की, हेलन के हैंड पे लिखा अपनी फिंगर्स से. इन दिस वे शी टॉट हर द साइन लैंग्वेज टू लर्न द वर्ड्स. और इस तरीके से उन्होंने हेलन को साइन लैंग्वेज सिखाई. ठीक है, संकेत की भाषा सिखाई जो संकेत से होती है. ठीक है, और ताकि हेलन जो है वर्ड्स को सीख सके. इससे हेलन को जो है वर्ड्स आ गए. तो उन्होंने डॉल से शुरुआत करते हुए और भी उसको बहुत सारे वर्ड सिखाए, वाटर सिखाया, डॉल सिखाया और भी. नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, व्हाई डिड हेलन लर्न व्हाट द टीचर पुट हर हैंड इनटू रनिंग वाटर. ठीक है, बेसिकली व्हाट डिड हेलन लर्न व्हेन द टीचर पुट हर हैंड इनटू रनिंग वाटर मींस हेलन ने क्या सीखा जब उसकी टीचर ने उसका हैंड जो है वो रनिंग वाटर में रखा. ठीक है, तो क्या सीखा था हेलन ने? व्हेन द टीचर पुट हेलन हैंड इनटू द रनिंग वाटर शी लर्न द न्यू वर्ड वाटर. उसने सबसे पहले तो एक नया शब्द सीखा वाटर. शी ऑल्सो अंडरस्टूड द मीनिंग ऑफ वाटर.
उसको भाई मीनिंग भी पता चला वाटर का मतलब क्या है, ठीक है. एंड शी फाउंड इट वेट एंड रनिंग डाउन द हैंड व्हेन शी टच्ड इट, और उसको लगा कि वो कोई वेट सी चीज़ है और उसके हाथ से निकल रही है, फिसल रही है जब उसे वो टच कर रही है. क्योंकि जब उसे टच कर रही थी ना तो उसे फील हो रहा था कि कोई वेट सी चीज़ है और उसके हाथ से रन कर रही है वो, ठीक है. देन वॉट वॉज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग दैट हेलन फाइनली अंडरस्टूड, अब सबसे जो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट या ज़रूरी चीज़ जो है हेलन समझी थी वो क्या थी. फाइनली हेलन अंडरस्टूड दैट द वर्ड्स आर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इन द वर्ल्ड. फाइनली हेलन को ये समझ आई कि जो शब्द हैं, जो वर्ड्स हैं, वो दुनिया की सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है. शी कैन नो एवरी थिंग थ्रू वर्ड्स, वो हर चीज़ जो है वो वर्ड्स के थ्रू जान सकती है. लास्ट लाइन्स है ना आपके जो चैप्टर है उसमें जो लास्ट लाइन्स हैं वो यही दो लाइन्स हैं, ठीक है, जो आपका लास्ट पेज पे दिया हुआ, तो वही आपका आंसर है, ठीक है. देन उसके बाद है आपका हाउ डू पीपल हु कैन नॉट सी रीड, भाई जो लोग देख नहीं सकते वो रीड कैसे करते हैं. द पीपल हु कैन नॉट सी एंड रीड स्टडी थ्रू स्पेशल बुक्स रिटन इन अ स्पेशल लैंग्वेज कॉल्ड ब्रेल, दे टच द स्क्रिप्ट एंड देन अंडरस्टैंड द मीनिंग ऑफ द रिटन टेक्स्ट. देखो जो जो लोग बेटा देख नहीं सकते ना वो एक स्पेशल स्क्रिप्ट के थ्रू पढ़ते हैं जिसको कहते हैं हम ब्रेल, ठीक है, ब्रेल लिपि, ठीक है. और वो क्या करते हैं उस स्क्रिप्ट को टच करते हैं, डॉट्स बनी होती है, रेज डॉट्स होती हैं, वो उभरी हुई डॉट्स होती हैं, उनको फील कर, और वो जो रेज डॉट्स होती हैं, उभरी हुई डॉट्स होती हैं, उनको फील करके एक एक लेटर बनाते हैं और उसको फिर पढ़ते हैं, ठीक है. इसको बोलते हैं ब्रेल स्क्रिप्ट. तो जो ब्लाइंड लोग हैं वो ब्रेल स्क्रिप्ट के थ्रू ही आपके पढ़ते हैं क्योंकि वो तो देख नहीं सकते जैसे हम लेटर्स देख सकते हैं, वर्ड्स देख सकते हैं, ठीक है. समझ में आ गया इतना. अब नेक्स्ट क्वेश्चन में आपका यही पूछ रहा है, वॉट इज़ द स्क्रिप्ट फॉर द चिल्ड्रन हु कैन नॉट रीड, भाई उन बच्चों के लिए कौन सी स्क्रिप्ट यूज़ की जाती है जो रीड नहीं कर सकते. आंसर इज़ ब्रेल, ठीक है. देन हाउ डू यू थिंक यू कैन हेल्प द चिल्ड्रन हु कैन नॉट सी, अब आप देखो कैसे उनकी हेल्प कर सकते हो. आप अपना कोई भी आंसर लिख सकते हो, ठीक है. आप ये भी लिख सकते हो आई वुड गिव आई वुड ये गलती से टू लिख दिया, आई वुड गिव ब्रेल बुक्स टू द चिल्ड्रन हु कैन नॉट सी, भाई मैं उनको ब्रेल बुक्स दूंगा या दूंगी जो बच्चे देख नहीं सकते. आप अपनी तरफ से भी कोई आंसर लिख सकते हैं, आपसे मैंने क्लास में भी पूछा था वैसे, तो आप वो भी लिख सकते हो, जब इंट्रोडक्टरी क्लास थी ना वो भी लिख सकते.